सांगमाने स्त्री लोडीर कारटी खराब हो जाए तापर से कारटा मन मन गाड़ी दिए ता साउंड की फोन करी कहला कि कारटा जल्दी कि मत गोटे नुआ कार गिफ्ट दियो से समय से जा कोई गरीब महिलाटी आसला से समय से महिलाटी कहला कि मैडम टी तुम कार भर बसैब तापर से महिलाटा को देखी रागी गला से कहला कि कुआड़ आसी तापर से कहला कि प्लीज मैडम मत टे बसई दियो तापर से कहला कि ना तो गोटा चली जा तापर से गरीब महिलाटी चली जाता पुणी पछर डाकिला से कहला कि चल कार भर बस तापर से कार भर बसईदेला तापर से महिलाटी बहुत खुशी है तापर से महिलाटी को से कहला कि तू तो भारी खुशी हो तापर से कहला कि थैंक यू मैडम मत कार भर बसई देवा से कहला कि हाँ ठीक है तापर से कहला कि आम गरीब मानकर स्वप्न थाए कि आम कार भर टे बसबू आ बुलबू तापर से कहला कि आज मो स्वप्न पूरा जाए तापर से कहला कि कहीं तुम कारटा बिकुच सांग से समय से कहला कि कारटा खराब हो जाए से बिकुच सामान आगे से कौन कर भिडियोटी देखिए आगु दुर्गा माँ भक्त होते भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर सांग शेष से गरीबर कथार आसिक से कारटा बिकला ना तो स्वामी की फोन करी कहला कि ए कारटा मोर बिकवा दरकार ना कार मुझे निश्चय चलेबी।